देखिए, आज हम आप लोगों को एक घरेलू दवा बता रहे हैं। जिसको भी खांसी आती हो, इस समय सर्दी जुकाम का मौसम चल रहा है। हर एक घर में कुछ न कुछ आदमियों को सर्दी जुकाम खांसी हो रही है। तो सर्दी जुकाम तो ठीक हो जाता है, लेकिन अगर खांसी आने लगती है तो थोड़ा दिक्कत हो जाती है खांसी ठीक करने में कि क्या करें कि खांसी ठीक हो जाए। इस समय इतना डर है कि डॉक्टरों को भी नहीं दिखा सकते हैं। तो देखिए, घर का इलाज बता रहे हैं। हमको पहले खांसी आती थी और फिर हमने ये इलाज किया तो खांसी बिल्कुल ठीक हो गई है। और जितने लोगों को फ़ोन से बताया है वो सबकी खांसी 2 दिन में ठीक हो गई है। तो ये 1 गिलास पानी ले लीजिए, इसमें थोड़ा सा नमक डाल करके, हल्दी थोड़ी सी डाल करके उबाल लीजिए। और जब थोड़ा ठंडा हो जाए पीने योग्य तो नींबू ले लीजिए, नींबू को इसमें निचोड़ लीजिए, आधा नींबू निचोड़ लीजिए। और निचोड़ने के बाद अच्छे से निचोड़ लीजिए। इसमें डरने की बात नहीं है कि खांसी आ रही है तो नींबू पिएंगे तो नुकसान करेगा। बिल्कुल गला साफ़ हो जाएगा, खांसी आपकी 2-3 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। डरने की इसमें कोई बात नहीं है। इसको निचोड़ने के बाद फिर इसको थोड़ा थोड़ा गरारा करिए। गरारा करते समय इसको पानी को बाहर नहीं फेंकना है, पानी को पी लेना है। पूरा 1 गिलास पानी पीना है। इस तरह 5 या 7 बार 6 बार आप गरारा करके पूरा 1 गिलास पानी नींबू के साथ पीजिए। आपकी खांसी बिल्कुल दूर हो जाएगी।